अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा जी, आज आपको ना मौसमी हिसाब से बड़े मज़े का हम लोग नुस्खा बताने लगे हैं, क्योंकि हर घर की ज़रूरत है। मेरे अपने घर में जो है ना ये नुस्खा बड़ा चल रहा है। उसकी वजह यह कि बच्चों को फ्लू, खांसी, गला दर्द, गले में पेन, ठीक है, और ये जो मसले होते हैं ना, उसके लिए आज आपको नुस्खा बताने लगे हैं कि उसको बनाना कैसे है और उसके फ़ायदे क्या हैं। तो आपको साथ साथ बना के भी दिखाते हैं, साथ फ़ायदे भी बताते हैं जी। लो जी, इन तमाम प्रॉब्लम के लिए आप ले लें शरबत तूत स्याह, काले तूत का शरबत। किसी भी कंपनी का आप ले लें, हमदर्द का मिले, करशी का, अजमल का, जिसका भी मिले, तो काले तूत का शरबत ये हमने ले लिया 120 ml, ठीक है। और इसी तरह हमने इसमें को मिला लिया इतनी मकदार में 120 ml में शरबत सदर। ये भी किसी भी कंपनी को आपको मिले वो ले लें, 120 ml ये भी मिला लें। और ये है लाल शरबत, लाल शरबत की भी इतनी मकदार इसके अंदर मिला लें। और इसके साथ चूंकि हमें छोटी जो 120 ml में नहीं मिली, तो ये बड़ी बोतल मिली है हमदर्द की शरबत बनफशा। तो इसमें से हम उतनी मकदार में 120 ml जो है ना इसके साथ शामिल करेंगे, सारी बोतल नहीं करेंगे, ठीक है। तो हम इसको मिक्स करेंगे एक जगह पे। और फिर ये है मलट्ठी पिसी हुई, मलट्ठी है पिसी हुई, ठीक है ना। इसके हम तकरीबन 2 स्पून जो है ना वो इसमें मिक्स करेंगे, सब में मिला के इस सब को हम रख लेंगे। और सख्त खांसी में, नज़ला ज़ुकाम में और गले की खराश में ये हम सुबह शाम जो है बड़ों को 2-2 चम्मच और बच्चों को 1-1 चम्मच देंगे। और अगर कोई शुगर का मरीज़ है तो वो यही चीज़ें शुगर फ्री में ले ले, बाकी तरीका वही है। मतलब ये सारी चीजें आपको शुगर फ्री में भी मिल जाती हैं, ठीक है, बाकी तरीका वही है। ये 3 शरबत है 120 ml, ठीक है। 120 ml की शरबत बनफशा जो है वो मिली नहीं, बड़ी बोतल मिल गई, मगर उसकी भी 120 ml की मिकदार इन सब के साथ शामिल होगी। हमें इसको इक्वल शामिल करना है सबको। हाँ, आप बराबर हो, स्क्रीनशॉट ले लें इनका, ठीक है। ऐसे जाके आपको मार्केट से मिल जाएगी। बेशक आप करशी की ले लें, हमदर्द की ले लें, ठीक है, आपको मिल जाएंगी। और इसी तरह ये इसका भी आप रखें। साथ मलट्ठी का पाउडर है, इन चारों के अलावा मलट्ठी का पाउडर आप स्क्रीनशॉट ले लें। बड़ा बर्तन लिया हमने ताकि सही अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये सारी मिक्स हो जाएंगी बीच में। ये बहुत इफेक्टिव है, मैं जो है ना अपने घर पे भी यूज करती हूँ। इसको इसमें डाल दो। हर कोई अलग अलग यूज करता है, मगर मैं जो है ना वो ये बाबा ने मुझे नुस्खा बताया था, तो मैं इस नुस्खे पे अमल करके इसको घर पे मैं भी, मेरी सिस्टर भी, हम लोग यूज करते हैं अपने बच्चों के लिए। तो आपको पता ही है मौसम ऐसा चल रहा है, बच्चों के 120 ml ये बनफशा कैसे किया, कैसे इसको 120 ये खाली करके ना इसमें ये उतना डाल दिया ना, क्योंकि 120 ml थी ना। ये खाली करके इसको उसके अंदर डाल दिया। 120 ml की बोतल, किसी भी 120 ml की बोतल में आप, ये बड़ी बोतल अगर आपके पास आ जाती है, आप डाल के उसको और बाकी को संभाल कर रख लें। नेक्स्ट जब बनाएंगे आप तो उसमें शामिल करेंगे। तो ये शीशियाँ जो है ना ये ऐसे रख लें। जब ये सारा मिक्स हो गया तो इन शीशियों में भर कर रख लें, यूज करें। जब एक शीशी खत्म होगी दूसरी शुरू करें। अगर आपके पास नहीं है ना बोतल तो आप इनमें ही भर के रख लें, ठीक है। और अगर है कोई बड़ी बोतल है, जिस तरह की ये बोतल रखी हुई है, या आपके पास स्प्राइट की बोतल आती है, पेप्सी की बोतल आती है, उनको अच्छी तरह धो के खाली करके ड्राई करके 2 स्पून जो है ये इसमें डाल दें बराबर लेवल पे। ये राइस स्पून है, जो टी स्पून नहीं है, ठीक है, बड़े राइस स्पून। इसको मिक्स कर लें, बस ये बहुत हो गया। मेरा जी गला काफी खराब हो गया हुआ था, मैंने कहा कि नुस्खा बनाया और शुरू करें, मौसम आ गया। अब इसको जो है ना वो मिक्स करते हैं, करें। लकड़ी का चम्मच इसलिए लिया कि जरा
देसी लुक आएगी। इसका ये है कि जिस शीशी में डाल कर रखेंगे तो यूज़ करने से पहले अच्छी तरह हिला लें, शीशी को अच्छी तरह शेक कर लें ताकि पाउडर अगर बैठेगा ये पाउडर अगर शीशी में नीचे बैठ के हो तो मिक्स हो जाएगा। ये देखें ये नुस्खा तैयार है, बेहतरीन। ठीक है, इसको खांसी है, कंजेशन है चेस्ट की, गला खराब है या फ्लू है, इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये बुखार में भी दिया जा सकता है, जो फीवर है, सर्दी का बुखार है, तो उस समय ये मुफीद है। चलें जी, डैडी है ठीक हो गया। अपनी दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज, बाय बाय।